जय हिंद दोस्तों, अगर आपके भी फोन में ये प्रॉब्लम आ रहा है कि वीडियो तो चल रहा है लेकिन आवाज नहीं आ रहा है, तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिए। इस वीडियो में हम सबसे आसान तरीके से सॉल्यूशन बताने वाले हैं। इस प्रॉब्लम को आप आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। तो आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। देखिए, इसका 3 प्रॉब्लम हो सकता है, इसके 3 कंडीशन हो सकते हैं। देखिए, पहले कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, पहले कंडीशन में आप लोगों को पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना है। क्या करना है? दोनों को एक साथ प्रेस करना है। जैसे ही हम लोग एक साथ प्रेस करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इसको नीचे करें तो फ़ोन हमारा ऑफ हो जाएगा, यानी मोबाइल ऑफ हो जाएगा। अगर हम लोग इसको ऊपर करें तो मोबाइल हमारा रीस्टार्ट हो जाएगा, यानी कि ऑफ होकर के ऑन हो जाएगा अपने आप। तो देखिए, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए देखिए कुछ ऐसा कंडीशन हो सकता है कि जो आप में पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन दोनों एक साथ प्रेस ना करना पड़े, सिर्फ पावर बटन को कुछ सेकंड के लिए प्रेस करना होता है। तो आप वो अपने तरीके से देख लेना है जो किस प्रकार से हमें करने से इस प्रकार का इंटरफेस सामने आता है। तो देखिए, इसके बाद आपको फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। जैसे ही आप रीस्टार्ट करेंगे तो फ़ोन आपका ऑफ होगा, उनके बाद अपने आप ऑन हो जाएगा। कुछ सेकंड का टाइम लेगा। ये करने के बाद, ये ऑफ करके ऑन करने के बाद, यानी रीसेट करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। पहली कंडीशन। अगर ना हो तो चलिए आप लोग दूसरा तरीका देखिए, अगर हो सकता है जो किसी के फ़ोन में आवाज़ कम हो, तो होता क्या है, जो साउंड जो होता है हमारा, उस साउंड में कचरा या पानी कुछ ऐसा चला जाता है जिससे आवाज़ हमारा कम हो जाता है, वॉल्यूम कम हो जाता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन करना है। या तो गूगल कर सकते हैं या क्रोम कर सकते हैं, कोई भी ब्राउज़र आप ओपन करिए। देखिए, हम गूगल ब्राउज़र को ओपन कर रहे हैं। देखिए, गूगल ब्राउज़र को ओपन करते ही आप लोगों को कुछ इस प्रकार का इंटरफेस सामने आएगा। देखिए, आप क्रोम ब्राउज़र को भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सर्च बार, इसमें आपको सर्च करना है। देखिए, सर्च क्या करना है, आपको सर्च करना है फिक्स माय स्पीकर। देखिए, यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा एक नंबर में फिक्स माय स्पीकर। अगर आप लोग में ना आए तो आप पूरे लिख दीजिएगा फिक्स माय स्पीकर, ठीक है। उनके बाद इन पे क्लिक करना है। चलिए, इन पे क्लिक करते हैं। उनके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। एक नंबर में आपको देखने को मिलेगा फिक्स माय स्पीकर, इजेक्ट वाटर फ्रॉम योर फोन्स स्पीकर्स। ऊपर में आपको दिख रहा होगा फिक्स माय स्पीकर, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा ना फिक्स माय स्पीकर, इस पे आपको क्लिक करना है, यानी पहली वेबसाइट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप पहली वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के सामने आएगा और यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा सबसे ऊपर में फिक्स माय स्पीकर। ये ऐड आ सकता है, ऐड आएगा तो इसको आपको स्किप कर देना, यानी नीचे कर देना। थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको इस प्रकार का एक बटन दिख जाएगा। जैसे ही इस बटन पे आप क्लिक कीजिएगा, एक साउंड उत्पन्न होगा, यानी एक आवाज़ शुरू होगा। सबसे पहले आपको वॉल्यूम को फुल कर देना, आवाज़ को फुल कर देना। उनके बाद आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे ही इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये एक वॉल्यूम उत्पन्न करेगा, ये एक साउंड उत्पन्न करेगा। इस साउंड को आपको 2 से 3 मिनट तक प्ले करके रखना है, यानी क्लिक करके रखना है। तो देखिए, ये किस प्रकार का साउंड उत्पन्न करता है, हम आपको सुनाते हैं, सुनिए। ये कुछ इस प्रकार का साउंड उत्पन्न करता है ना, है, यानी इस पे ही, अगर आप इस पे ही दोबारा क्लिक करेंगे तो वो साउंड आपका बंद हो जाएगा। कोई दूसरा बटन यहाँ आपको ऑन ऑफ का नहीं दिखेगा, ठीक है। उन पे भी क्लिक कीजिएगा तो आपका ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, इसके बाद इनको स्टॉप कर देना है। उनके बाद बैक आ जाना है होम स्क्रीन पर। जैसे ही हम लोग होम स्क्रीन पे आएंगे, तीसरे तरीके से सही करने के लिए हम लोग चले जाएंगे सेटिंग में। सबसे पहले हम लोग सेटिंग को ओपन कर लेते हैं। यहाँ आप लोग को दिख रहा होगा सेटिंग, आपके फ़ोन में जहाँ भी होगा ओपन कर लेना है सेटिंग को। आप जैसे ही सेटिंग को ओपन करेंगे, आप लोगों में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। हो सकता है आपका किसी दूसरे कंपनी का फ़ोन हो तो इस प्रकार का इंटरफेस ना भी शो करे। जैसे कि मेरा रियलमी का फ़ोन है, तो जिसका भी रियलमी का फ़ोन होगा आपको इसी प्रकार का इंटरफेस शो करेगा, दिखाई देगा। लेकिन अगर
रियलमी का फ़ोन नहीं होगा, हो सकता है कोई दूसरी कंपनी हो, वीवो का भी हो सकता है, किसी का भी हो सकता है। तो आप में जिस प्रकार का भी इंटरफेस आएगा उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको खोजना है एडिशनल सेटिंग। चलिए स्क्रॉल करते जाना है, थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको एडिशनल सेटिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे ही एडिशनल सेटिंग देखने को मिलेगा उन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम लोग एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। देखिए उनके बाद क्या करना है, आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो आपको सबसे नीचे में दिख जाएगा बैकअप रीसेट। सबसे नीचे में आप लोग को दिख रहा होगा बैकअप रीसेट। आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। देखिए इसमें आपको 4 ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको रीस्टार्ट फ़ोन जो है सबसे नीचे में, उन पे आपको क्लिक करना है। चलिए हम रीस्टार्ट फ़ोन पे क्लिक करते हैं। जैसे रीस्टार्ट फ़ोन पे आप क्लिक करेंगे आपको कुछ इस प्रकार का ऑप्शन देखने को मिलेगा। 3 ऑप्शन मिलेगा। पहला ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन है रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है रीसेट ऑल सेटिंग और तीसरा ऑप्शन है इरेज ऑल डाटा। आपको इरेज ऑल डाटा पे गलती से भी क्लिक नहीं करना है। अगर आप इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करते हैं तो आपका फ़ोन पूरी तरह से रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन में जो भी डाटा होगा, जो कुछ भी होगा, सारा चीज़ डिलीट हो जाएगा, ठीक है। आपको रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करना है 2 नंबर वाले ऑप्शन पे। जैसे ही इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको स्क्रीन लॉक पूछा जाएगा। जो भी आपकी स्क्रीन लॉक होगी वो आपको डाल देना। जैसे ही आप स्क्रीन लॉक डालेंगे आपकी पूरी सेटिंग रीसेट हो जाएगी। हो सकता है आप सेटिंग में कभी छेड़छाड़ किए हो, उस वजह से साउंड प्रॉब्लम आ जाए। इसके लिए आपको ये करना है। जैसे ही आप ये करेंगे 100% गारंटी है कि ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।